और इस बीच एक बड़ी खबर आपको हम बता दें, कोडीन कफ सिरप केस में उत्तर प्रदेश में ईडी ने छापामार कार्रवाई की है। उत्तर प्रदेश के कई शहरों में छापामार कार्रवाई जारी है। वाराणसी, लखनऊ, जौनपुर, गाजियाबाद में भी छापा मारा गया है। ये बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं। कोडीन कफ सिरप मामले में उत्तर प्रदेश में ईडी का छापामार कार्रवाई का सिलसिला जारी रहा। उत्तर प्रदेश के कई शहरों में ये छापामार कार्रवाई जारी है। वाराणसी, लखनऊ, जौनपुर, गाजियाबाद में भी छापे मारे गए हैं। ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता विवेक हमारे साथ जुड़े हुए हैं। विवेक, यहाँ पर ईडी ने बड़ी कार्रवाई करते हुए कई स्थानों पर छापामार कार्रवाई की है। शुरुआती जांच में क्या कुछ खुलासे हुए, कोई जानकारी? देखिए, कोडीन कफ सिरप का जो मामला है वो पिछले 2 महीने से उत्तर प्रदेश में चल रहा है और इस मामले में मुख्यमंत्री ने भी अलग अलग समय पर निर्देश जो है अधिकारी जो तमाम इससे जुड़े हुए लोग हैं उनकी धरपकड़ को लेकर के दिए थे। उत्तर प्रदेश में एसटीएफ ने 9 गिरफ्तारियां की हैं। इसके अलावा पुलिस ने 6 गिरफ्तारियां की थी और इसमें कई एफआईआर भी अभी तक दर्ज हो चुकी हैं। 100 से अधिक जो एफआईआर हैं वो दर्ज है। और इसी कड़ी में आपको बता दें कि जिन लोगों की गिरफ्तारियां हुई हैं उनसे जुड़े ठिकानों पर आज सुबह ईडी की जो छापेमारी है वो चल रही है। इस मामले में आपको बता दें कि लखनऊ में जो आलोक सिंह था, जो पूर्व में सीएस का कर्मचारी था, उसके घर पर छापेमारी चल रही है। जौनपुर में जो अमित सिंह टाटा है उसके घर पर जो छापेमारी है वो चल रही है। इसके साथ साथ वाराणसी में जो शुभम जायसवाल रहा उसके घर पर जो छापेमारी है वो चल रही है। गाजियाबाद में भी इस प्रकरण में बड़ी संख्या में कोडीन कफ सिरप की जो खेप है वो पकड़ी गई थी। उन तमाम स्टॉकिस्टों के यहाँ जो इसकी छापेमारी है वो चल रही है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के बाहर भी दिल्ली और मुंबई जैसे शहरों में भी इससे जुड़े हुए जो लोग हैं उनके यहाँ सुबह से ही ईडी की टीमें मौजूद हैं। सुबह 7 बजे लगभग ईडी की टीमें अलग अलग जगहों पर एक साथ पहुंची हुई हैं और इस कफ सिरप मामले में किसी बड़ी संख्या में शेल कंपनीज बना करके जो कोडीन कफ सिरप है इसको ब्लैक तरीके से बेचने का जो मामला है वो निकल के सामने आया था और उसमें बड़ी संख्या में जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस हैं वो हुए हैं और उसी की देखरेख में और उसी की जांच पड़ताल में ये जो छानबीन है वो ईडी कर रही है। अब देखना होगा कि ईडी को इन जगहों से क्या चीजें निकल के सामने आती है, ईडी को इन जगहों से क्या चीजें मिलती हैं और फाइनेंशियल ट्रेल खोजने की कोशिश ईडी इन जगहों से करती हुई फिलहाल दिखाई दे रही है। ठीक, क्या सबूत मिलते हैं और क्या सुराग यहाँ से बरामद होता है ईडी की टीम को, इस पर हमारी नजर रहेगी। फिलहाल विवेक, शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।